बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डेली रोटी के दस्तरखान पर माशाल्लाह माशाल्लाह ये आलू गोश्त और रोटियाँ लेकर हाजिर खिदमत है। दोपहर के 1:30 बजे आज माशाल्लाह माशाल्लाह ये जो सा दस्तरखान का एहतमाम वो हमारे भाई हैं मुजाहिद भाई साहब, उनकी तरफ से दिया जा रहा है। दुआ गो है अल्लाह ताला उनके रिस्क में बरकत दे, उनकी मुश्किलात में आसानियाँ पैदा करे। 1:30 बजे का टाइम है। हजूम से बचने के लिए जल्द से जल्द हम दस्तरखान शुरू करने लगे। अल्लाह ताला कबूल करे, आमीन सुम्मा आमीन। छोड़ो हम बच्चों के लिए